तो दोस्तों आप देख सकते हैं डेल MIH110R, ठीक है, वाइट फिश MT 14056-1। तो ये मेड इन चाइना मदरबोर्ड है और डेल में है। तो इसका पार्ट कोड आप डालेंगे 0TK4W4। तो इसमें क्या है कि USB पोर्ट काम नहीं कर रहा है। तो इसमें कैसे ठीक करेंगे पहले हम जान लेते हैं, कैसे चेक करेंगे कैसे ठीक होता है। तो देखिए USB के पोर्ट की जो USB पोर्ट है, इनके प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे कुछ बाइसिंग दिए होते हैं। बाइसिंग मीन्स कंपोनेंट दिए होते हैं। तो इसके जो कंपोनेंट होते हैं ये देखेंगे 10 स्टेज में ज़्यादा है, तो कंपोनेंट ये हैं, समझ लीजिए आपको कैसे चेक करना है। तो ये आप इजीली हेल्प हो जाएगा आपके लिए। तो मैं वीडियो लंबी नहीं बना रहा हूँ, पूरा रिपेयरिंग से रिलेटेड मैं आपको समझा देता हूँ। तो देखिए ये वाला जो हिस्सा है, इधर आप देख सकते हैं, इधर ये 2 लेग हैं। तो ठीक है, ये आपस में चेक करो इधर और इधर, तो ये बीप नहीं करेगा, ठीक है, ये वाला हिस्सा बीप नहीं करेगा। ओके, तो आपको क्या करना है, ऐसे चेक करना है, एक इधर से और एक इधर से, ठीक है, तो ये काम करेगा, अदरवाइज़ ये काम नहीं करेगा, ठीक है। ये देखिए एक इधर चेक करेंगे और एक इधर नहीं चेक करना है, सीधा आपको एक इधर चेक करना है और एक इस साइड चेक करना है, ठीक है। लेफ़्ट एक लेफ़्ट साइड एक राइट साइड। चलिए चेक करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं उस पे आता हूँ मैग्नीफायर पे, तो यहाँ पे आपको बेटर डिटेल देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये अपनी मैग्नीफायर से जूम करता हूँ, ये देखिए मैग्नीफायर से जूम करके देखते हैं कि कहाँ से चेक करना है आपको। तो देखिए मैग्नीफायर में आपको क्लियर तो नहीं बट ऑलमोस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। थोड़ा सा जूम आउट करें तो देखिए ये वाली जो अपने इधर ये वाले आप देखेंगे तो एक इधर और एक इधर चेक करना है, ठीक है। फॉर द एग्ज़ाम्पल मैं इसमें बता देता हूँ, इस वाले बड़ी आईसी पे बता देता हूँ। तो देखिए ऐसे ऐसे सपोज करो आपको इस तरह से एक साइड इधर एक साइड इधर चेक करना है ऐसे। तो यहाँ पे बीप करना चाहिए, देखिए यहाँ पे दोनों कंबाइन है, तो सामने सामने जो इधर लगा है ये लाइन बीप करना चाहिए। अगर बीप नहीं करता है इधर और इस साइड में लेफ़्ट टू राइट, तो इसको चेंज कर दीजिए, जंपर कर दीजिए सीधा सीधा निकाल के। और फ्रंट वाले में भी सेम ऐसे सीन है, देखिए ये फ्रंट है तो फ्रंट का भी सेम ऐसे सीन है। तो फ्रंट वाले में भी आप जंपर कर दीजिए, आपका ये फ्रंट USB और रियर USB डेल में काम करना चालू कर देगा। तो इसको रिपेयर करने के बाद हम पार्ट 2 बनाएंगे, तो उसमें आपको दिखा देंगे कि चलता है। तो मेरा सजेशन ये है कि सिर्फ आपको फॉल्ट बता दूं, आप अपने आप खुद से रिपेयर कर सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए। अगर आपको कोर्स करना है तो हमें ज्वाइन करिए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।